We have already seen in previous lectures how to find out the quantity of steel required. Okay, so actually this is nothing but the bar bending schedule in which the various things to be calculated with the help of this figure. First we have to read the problem properly, and then depending upon these things we have to draw a that is the figure related with the bar bending schedule. Okay, na? So here first we will read this problem. RCC simply supported beam of sides 300 by 600 is reinforced with 3, that is 12 number, 3 numbers are there, reinforced with 3, comma, 12 mm diameters bottom bars and 2 16 mm bent up bars. Okay, so there are these are the two different concepts it has been given here. That means 3 are straight bars which has been straight at the bottom having a diameter of 12 mm diameters, और उसके अलावा कैसा है कि 2 जो है and 2 comma 16 mm bent up bars, that means 2 are bent up and 3 are straight bars with different diameters. ठीक है ना, जो straight bars है वो 12 mm diameters है और जो bent up bars है वो 16 mm diameters है. कितने numbers के है? There are 2 numbers. Next is, next line में देखो, 2 anchor bars of 10 mm are provided at top and 66 mm diameter stirrups are provided at 150 mm center to center. That means stirrups we are providing at a distance of 150 mm center to center, which is having a diameter of 6 mm. Okay. The span of the beam is 4.5. The inner to inner span of the beam is 4.5 meters and end bearings as 300 mm. That means extra we are having supports on both the sides as end bearings as 300 mm. Okay. Or inner dimensions is given as, length is given as 4.5, whereas support it has been given as 300 mm. Okay. Calculate total quantity of mild steel reinforcement, also prepare schedule of bars. The overall cover is 20 mm. The overall cover is 20 mm. So is that clear to everyone? Depending upon this data or this various things, we have to draw a figure for this. And here this figure it has been drawn, and a small figure of section it has also been drawn here with the different there is a reinforcement steel at the bottom, at the top, and what should be the diameters, you know, the diameters case up, say it has been given. So how many bars it has been placed at the bottom? Yes, how many bars it has been placed at the bottom? Kitne bars hai bottom mein batau? Three bars are straight bars or bent up bars? Three bars are straight having a diameter of 12 mm and two bars uske extra mein hai, theek hai na? Three alag hai, two alag hai, three mein se two nahi hai, theek hai? Three bars are straight having a diameter of 12 mm, whereas two bars are having a diameter of 16 mm which is bent up. Overall aisa dekha jaye to five bars are present at the bottom. Theek hai, is that clear to everyone? Yes. ओके, है ना, कंफ्यूज मत हो. थ्री अलग है, टू अलग है. पिछले प्रॉब्लम में थ्री के अंदर ही एक बार बेंट अप था, ठीक है ना. बट हियर इन दिस सेकंड जो प्रॉब्लम आज के सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें थ्री आर द स्ट्रेट बार्स हैविंग अ डायमीटर ऑफ 12 mm एंड टू बार्स आर 16 mm व्हिच इज बेंट अप, ठीक है. अब एंकर बार्स जो रहते हैं वो स्टिरअप्स को प्रोवाइड करने के लिए एंकर मतलब प्रॉपर वे में उसको टाइट करने के लिए, एंकर करने के लिए रहते हैं. तो इट इज प्रोवाइडेड एट द टॉप, जो उसका डायमीटर है 10 mm है और टू नंबर्स है. इट मे बी थ्री और फोर भी हो सकते हैं, बट हियर इट हैज बीन गिवन एज टू बार्स. हियर ये देखो, एक छोटा सा फिगर भी ड्रॉ किया है राइट साइड में और लेफ्ट साइड में, कंप्लीट फिगर है. अगेन ये थोड़ा आज का केस में कैसा है कि व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ बीम, व्हाट इज द लेंथ ऑफ बीम, है ना, व्हाट इज द टोटल लेंथ ऑफ द बीम, टोटल लेंथ क्या रहेगा बताओ. Yes. What is 5100 mm. Yes, 5100. कैसा हुआ है कि जो 4500 is the original length of the beam. Original length क्या है? 4500. But end bearings है, मतलब क्या है? Supports है. तो supports पे भी beam rest होगा. तो उसने एक other way में क्या दिया है कि 300 it is also to be added on left and right side. ठीक है ना? End bearings कहाँ पे rest हो रहा है beam? तो 300 mm का लेफ्ट साइड में एक मतलब एक वॉल है और राइट साइड में एक वॉल है. अगर लोड बेरिंग अगर आप कंसिडर कर रहे हैं नीचे में जो वॉल, अगर लोड बेरिंग कंसिडर हो रहे तो लोड बेरिंग के ऊपर में रेनफोर्स बीम है, या फिर अगर आप कॉलम कंसिडर हो रहा है तो कॉलम बोलो 300 mm का, जो भी है. तो सपोर्ट्स लेफ्ट साइड और राइट साइड इट हैज बीन एज 300 mm. तो ऐसा अगर ऐड करेंगे
तो 4500 प्लस 300 प्लस 300, द टोटल लेंथ इज गिवन एज 5100, ठीक है? तो द टोटल लेंथ इट हैज बीन गिवन एज 5100, इज दैट क्लियर टू एवरीवन? यस, कोई डाउट है इसमें? कोई डाउट्स हाउ दिस 5100 इट हैज बीन कैलकुलेटेड? मैं यहां पे लिख भी दे रहा हूं, यहां पे ना 4500 प्लस 300 प्लस 300 इट कम्स टू बी 5100, ठीक है? इज दैट क्लियर टू एवरीवन? यस Yes, sir. Okay. What is the overall diameter? Overall cover from all sides kitna hai? Overall 20 cover, mm. 20 mm. Mugashir, overall cover kitna given hai? Sir, 20 mm. 20 mm on all sides. ठीक है ना? If एक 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 चीज यहाँ पे याद रखना है कि if cover it has been not mentioned. ना अगर ऐसे केसेस में अगर कवर मेंशन नहीं है तो ऐसा नहीं है कि देयर इज एन इनसफिशिएंट डाटा समथिंग इज मिसिंग ऐसा बोल के नहीं करना है. तो वी कैन यूज द कवर एज कल भी बात हुई थी, वी कैन यूज द कवर फॉर बीम्स एज 20 to 25. आप 20 भी ले सकते हैं, 25 भी ले सकते हैं एज पर IS 4, 5, 6, ठीक है ना? तो इसलिए कवर गिवन है बहुत अच्छी बात है, नहीं गिवन है फिर भी वी कैन अज्यूम एज 20 to 25. तो हियर वी कैन डायरेक्टली टेक द कवर एज 20 व्हिच हैज बीन ऑलरेडी मेंशन, ठीक है? जो गिवन है वही चीज आप ले लेंगे. अब नेक्स्ट, ये शेप के बाद अपन कैलकुलेट करेंगे, देन बेंट अप करेंगे, देन टॉप करेंगे, देन स्टीरअप्स करेंगे. तो ये शेप्स मेरे पास इंपॉर्टेंट है. कल भी मैंने डिस्कस किया था कि व्हाट आर द डिफरेंट कंटेंट्स टू बी रिप्रेजेंटेड, है ना? कौन से कंटेंट आप कंसिडर करेंगे टेबल के अंदर. तो सबसे पहला सीरियल नंबर आएगा, नंबर टू डिस्क्रिप्शन आएगा, नंबर थ्री शेप बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना? इनके शेप देख के भी ये डिसाइड हो सकता है कि वो कहाँ पे प्लेस होगा. वो बॉटम में प्लेस होगा, वो टॉप में प्लेस होगा, वो बेंट अप रहेगा, वो स्ट्रेट रहेगा, वर्टिकल रहेगा. अब कॉलम आएगा तो वर्टिकल भी रहेगा यहाँ पे, है ना? तो ये सारे शेप्स भी डिसाइड करता है आपको कि एट विच पोजिशन इट हैज बीन प्लेस्ड, है ना? कहाँ पे प्लेस्ड है. तो ये शेप वाला जो मतलब कंटेंट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. फिर नेक्स्ट इज द नंबर्स, हाउ मेनी नंबर्स आर देयर बॉटम में टॉप में, कितने नंबर्स है वो. फिर उसका क्या डायमीटर रहेगा एमएम में, ठीक है? उसकी कितनी लेंथ रहेगी, अभी आप कटिंग लेंथ वी विल फाइंड आउट, है ना? जो अपन अभी डिस्क्राइब करेंगे उसमें डिस्क्रिप्शन में लिखेंगे वो लेंथ रहेगी. तो वो लेंथ यहाँ पे लिखना है आपको. टोटल लेंथ क्या रहेगा, नंबर्स में से मल्टीप्लाई करो लेंथ को तो बन जाएगा टोटल लेंथ. वेट वाला कंसेप्ट कल भी समझाया था मैंने, व्हाट इज हाउ टू फाइंड आउट द वेट केजी पर मीटर में कैसे निकालेंगे आप. यस, हाउ टू फाइंड आउट वेट केजी पर मीटर, डी स्क्वायर बाय 162. यस, पाई स्क्वायर बाय 162 से आप वी कैन फाइंड आउट इजीली द वेट ऑफ स्टील, है ना? अगर आप देखेंगे तो अगर कोई भी एक बार है जैसे 16 mm है, अगर 16 mm बार्स वी आर प्रोवाइडिंग एंड 1 मीटर की उसकी लेंथ है, तो 1 मीटर में कितना केजी ऑफ स्टील रहेगा 16 mm का. सिंपल एग्जांपल 16 mm का. तो ऐसे हर स्टील का वी कैन फाइंड आउट द वेट केजी पर मीटर, ठीक है? और मीटर देखो डिविजन में है, है ना? अब ये मीटर और टोटल लेंथ ऑफ मीटर्स में अगर मल्टीप्लाई होता तो मीटर मीटर गेट कैंसल, दैट मींस वी कैन हैव द वेट ऑफ स्टील इन मतलब केजीज, ठीक है ना? तो लास्ट जो कॉलम है देखो केजीज में. सिंपल मल्टीप्लिकेशन है ये, तो बहुत सिंपल लॉजिक है ना कि भाई 10 मीटर के मेरे पास है और एक का पर मीटर मेरे पास 0.65 है, तो 0.65 इंटू 10 मीटर्स की टोटल लेंथ आ रही है. तो ऐसा मल्टीप्लाई करके अपन 6.5 ऐसा कुछ केजीज में आ जाएगा, ठीक है ना? तो सिंपल कैलकुलेशन इज देयर, सिंपल मैथमेटिकल रूल अप्लाई हो रहा है यहाँ पे. तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वी विल स्टार्ट द डिस्क्रिप्शन. तो सबसे पहला ये शेप कहाँ पे अप्लाई होता है बताऊँ, फिगर में कौन सा शेप का है ये शेप कहाँ पे अप्लाई होगा बताऊँ? बॉटम. यस, तो वी विल हैव एज बॉटम या फिर मेन बार बोलो उसको, ठीक है ना? मेन बार एट बॉटम, ठीक है? या फिर मेन बार, स्ट्रेट मेन बार भी बोल सकते हैं, या फिर मेन बार बेंट अप मेन बार एट बॉटम, या फिर स्ट्रेट मेन बार भी बोल सकते हैं आप. दीज आर द नेम्स गिवन, स्ट्रेट मेन बार एट बॉटम, ठीक है? ये सारा डिस्क्रिप्शन में वी कैन हैव ये सारी चीजें समझने के लिए, है ना? स्ट्रेट भी है, मेन भी है और बॉटम में, ठीक है ना? स्ट्रेट है, मेन बार है और बॉटम में, ठीक है? So L is equals to, what is that formula we are using for that? So we will again use that formula. Formula in the sense, क्या क्या चीजें include होती है इसमें, ठीक है ना? तो सबसे पहले length रहेगा, total length रहेगा,
और क्या रहेगा बताओ, क्या क्या रहेगा उसमें? प्लस नहीं रहेगा, टू माइनस, नाइनटी टू माइनस क्या रहेगा, माइनस क्या रहेगा लेंथ में से? यस, कवर टू टाइम्स कवर, दोनों तरफ के कवर्स माइनस हो गए, ठीक है ना, टू टाइम्स कवर। और क्या एडिशन में आएगा, क्या एडिशन टू में फाइव आएगा? डी टू नाइन फाइव डी यस, टू टाइम्स नाइन फाइव आएगा, फाइव इन द सेंस एंकरिंग के लिए, दिस फाइव विल बी रिक्वायर्ड, है ना, इसका मैं फाइव यहाँ पे पेस्ट कर दिया, टू टाइम्स नाइन फाइव फॉर एंकरिंग। और क्या ऐड होगा, और कोई ऐड होगा कुछ चीज? ठीक है, अभी लेंथ निकाले तो ऊपर में देखो 5100 इज द टोटल लेंथ बाय कंसीडरिंग द बियरिंग्स ऑन बोथ साइड्स, है ना, तो मल्टीप्लाइड बाय 2, कवर कितना है 20 है, दोनों तरफ कवर माइनस हो गया, प्लस 2 टाइम्स 9 5 5 इज नथिंग बट द व्हाट इज द डायमीटर ऑफ मेन बार एट बॉटम? 12 12 एमएम 12 एमएम कितना आएगा बताओ कैलकुलेशंस? 5276 5276 एमएम बराबर आ रहा है क्या कैलकुलेशंस? किसी का कुछ आंसर? यस कर लो जल्दी से, 5276 ही आ रहा है, फाइव सर। पॉइंट टू सेवन सिक्स इन मीटर्स बिकॉज वी आर यूजिंग इन मीटर्स। हाउ मेनी नंबर्स ऑफ बॉटम थ्री थ्री मेन बार्स आर देयर? थ्री नंबर्स आर देयर, व्हाट इज द डायमीटर फॉर दैट मेन बार एंड बॉटम? 12 mm। लेंथ अभी निकाले आपने, एक की लेंथ निकाले है 1.276 इन मीटर्स, तो 5.276 मल्टीप्लाइड बाय 3 कितना होगा? नियर अबाउट 15, तो 15.83 8 इज द टोटल, 83 है ना, 828 तो इज द टोटल लेंथ। अब एक 12 एमएम का वेट केजी पर मीटर कितना आएगा? तो 12 स्क्वायर बाय 162 कितना होता है? 12 स्क्वायर बाय 162 ये कॉलम के लिए 0.89 यस 0.89 12 स्क्वायर बाय 162 कितना होगा? 0.89। तो दिस 0.89 मल्टीप्लाइड बाय दिस 15.828 तो कितना आएगा बताओ? बराबर है आंसर? यस यस 14.07 ठीक है, चलो नेक्स्ट नंबर टू। अब स्ट्रेट में है, स्ट्रेट में है, अब 2 into 952 है, 2 into 95 हाँ, तो इसमें देखो लेंथ कैसे निकाले वो पूछ रहे हैं आप। हाँ सर, देखो लेंथ में क्या क्या है, लेंथ जो है वो फिगर देखो, ठीक है ना, फिगर्स में क्या क्या इंक्लूड हो रहा है, देखो बाजू में शेप दिख रहा है, शेप ये शेप का है जो मैंने हाईलाइट किया है ना, शेप है। अब ये शेप में क्या क्या चीजें इंक्लूड हो रही है, यही शेप की चीज यहाँ पे है, देखो ये पूरे बीम में, ठीक है। अब इसकी मेरे को लेंथ निकालना है, तो कैसा होगा कि दोनों तरफ कवर माइनस, पहले तो टोटल लेंथ मालूम करूंगा, जो टोटल लेंथ है 5100, इसमें दोनों तरफ देखो अपन छोड़ते हैं कवर, रेनफोर्समेंट और प्लाईवुड जो रहता है, शटरिंग मटेरियल रहता है, उन दोनों के बीच में कवर रहती है, तो एक तो लेफ्ट साइड कवर माइनस होगा और राइट साइड होगा, इसलिए माइनस टू टाइम्स कवर। अब देखेंगे एक 180 डिग्रीज का बेंड दिख रहा है आपको, है ना, एक 180 डिग्रीज का हुक प्रोवाइड हो रहा है, तो IS 1200 क्या बोलता है कि ये हुक आप अंदाजे पे नहीं ले सकते, है ना, कि कितना हुक रहेगा, है ना, तो हुक है और इट्स ओके, बट व्हाट शुड बी द लेंथ ऑफ दैट हुक, है ना, कितनी लेंथ रहेगी? तो दैट लेंथ अगेन इट हैज बीन गिवन इन IS कोड कि इट शुड बी 9 टाइम्स द डायमीटर, जो भी डायमीटर है उसका 9 गुना ज्यादा रहेगा, 9 टाइम्स रहेगा, ठीक है। अब दोनों हुक है, इसलिए मैंने क्या लिखा, देखो यहाँ पे क्या लिखा स्टेटमेंट में, 2 इंटू 9 टाइम्स, वाई 2 बिकॉज लेफ्ट साइड एंड राइट साइड, तो 2 इंटू 9 टाइम्स जो भी डायमीटर यूज हो रही है, तो हियर वी आर यूजिंग एज 12, तो वी हैव टेकन एज, यहाँ पे देखो स्टेटमेंट में वी हैव टेकन एज 12, ठीक है, समझ में आ रहा है? तो ऐसा ऐसा अपन प्लस माइनस करके वी हैव टेकन एज 5.276। और कुछ पूछना है? सर ये स्लोप 180 डिग्री रहता है या 120 डिग्री रहता है? 180 डिग्रीज में अगर रहेगा तो इट विल बी टेकन एज 95, 180 डिग्रीज अगर होता है तो इट विल बी टेकन एज 95, अगर
90 डिग्रीज का अगर बेंड होता है तो कितना आएगा? एनी आइडिया अबाउट दिस? सर 6.5 ही लेते हैं ना। हाँ, इट इज यूज फॉर 90 डिग्री बेंड। 6.5, 6.5 विल बी यूज फॉर 90 डिग्री बेंड, एंड 180 डिग्रीज अगर बेंड होता है तो वी कैन टेक एज 9.5। इज दैट क्लियर टू एवरीवन? ठीक यस सर। ठीक है, चल अब नेक्स्ट लाइन चलते हैं अपन। ठीक है, नेक्स्ट इज स्ट्रेट हो चुका है। अब ये शेप का बास कहाँ पे प्रोवाइड है? बेंट बार एट बॉटम। बॉटम, यस। तो वी विल हैव एज स्टेटमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है ना, बेंट अप बार, बेंट अप बार एट बॉटम, बेंट अप बार एट बॉटम। ठीक है, तो अगेन द एल वी विल टेक एज, वी विल फाइंड आउट द लेंथ फॉर दैट बेंट अप बार। वही कॉन्सेप्ट से आप जो दिख रहा है वही चीज करना है, कोई मतलब ज्यादा आपको स्ट्रेस नहीं डालना है। द शेप जैसे दिख रहा है, जो जो चीजें दिख रही है, बस वो चीजें आप इंक्लूड करते जाओ। सबसे पहले लेंथ तो इम्पोर्टेंट है, तो वी विल हैव दिस एज लेंथ। सबसे पहले काम तो लेंथ ही रहेगा और टू टाइम्स कवर भी रहेगा, दोनों तरफ कवर छोड़ते हैं अपन। ठीक है, तो माइनस टू टाइम्स कवर हो जाएगा। एडिशन में हुक भी प्रोवाइड होता है, तो वी विल हैव दिस सेम कॉन्सेप्ट में, वी विल हैव दिस एज 2 × 9 × 5। तो मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ रेड मार्क में, दैट्स 2 × 9 × 5, ये भी रहता है। अब एडिशन एक एक्स्ट्रा चीज आ गई है, क्या है एडिशन होगा यहाँ पे बेंट अप का? 2 × 0.42 डी। यस, 2 × 0.42 डी, स्मॉल डी लिखता हूँ मैं। अभी क्यों स्मॉल डी लिख रहा हूँ? क्योंकि इफेक्टिव डेप्थ है ना, स्मॉल डी, स्मॉल डी। अब ये भी कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, व्हाट इज दिस 2 × पॉइंट दिस, ना इसका क्या मतलब है? दैट इज 2 × 0.42 डी, तो टू टाइम्स बेंट अप। देखो एक लेफ्ट साइड बेंट है और एक राइट साइड है। अब बेंट डेप्थ साइड हो रहा है, मतलब ये जितना डेप्थ है वो अफेक्ट करेगा बेंट अप को, है ना। इसलिए अपन ने स्मॉल डी इज द इफेक्टिव डेप्थ, तो मैं यहां पे स्मॉल डी का कैलकुलेशंस करता हूं। दैट इज स्मॉल डी इज इक्वल्स टू, स्मॉल डी इज इक्वल्स टू कैपिटल डी माइनस टू टाइम्स कवर, टू टाइम्स कवर, स्मॉल डी इज इक्वल टू कैपिटल डी माइनस टू टाइम्स कवर। स्मॉल डी क्या रहेगा? तो स्मॉल डी दैट इज इक्वल टू कैपिटल डी, कितना है बताओ यहाँ पे फिगर में, कितना है? 600। तो 2 × 20 कितना आएगा? आएगा 560। यस, 560 mm। सबका क्लियर हो गया 560 mm? यस, हाउ? यस सर। 560 mm इट हैज बीन कैलकुलेटेड। स्मॉल डी कैसा कैलकुलेट किए थे, समझ में आ गया सबको ना? ये आरसीसी वाला कांसेप्ट है ना, ऑलरेडी यू हैव डिस्कस्ड इन आरसीसी आल्सो। ठीक है, तो टू टाइम्स क्यों लिए? क्योंकि दो बेंट अप है और नॉर्मली दो बेंट अप ही होते हैं और वो डेप्थ के साइड में हो रहा है, इसलिए स्मॉल डी। और ये 0.42 जो है ना, ये 45 डिग्री के वजह से ये प्रूफ हो गया है ना, प्रूफ। ये मतलब ये एक्स्ट्रा लेंथ, ये स्लोप निकाला आपने, ये स्लोप वाला कंसर्न से आप 0.42 डी ले रहे हैं स्लोप। अगर 45 डिग्रीज है, 45 डिग्रीज बेंट हो रहा है तो 0.42 डी आएगा। कोई 30 डिग्रीज हो रहा है तो उसके लिए ये 0.42 डी नहीं रहेगा, फिर अलग रहेगा। कि कोई अगर 50 डिग्रीज लेता है तो उसके लिए अलग फॉर्मूला बनेगा, है ना, क्योंकि ये स्लोप की लेंथ है। तो उतना ज़्यादा कंफ्यूज मत हो कि 45 डिग्रीज बेंड ही नॉर्मली होता है, उससे ज़्यादा कम नहीं होता है। तो वी कैन हैव एज 0.42 डी। ठीक है, अब लेंथ वही चीज़ फिर से 5100 माइनस माइनस टू टाइम्स कवर, तो माइनस टू टाइम्स 20 प्लस टू टाइम्स 9.5। व्हाट अबाउट 5 इन दिस केस, बताओ बेंट अप का 5 कितना है? 16 mm। 16 mm, यस, 16 mm बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक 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 मतलब जो प्रॉपरली आपको यूज करना है ना, 16 mm। पिछले बार में 12 mm था, अभी 16 mm का बार यूज हो रहा है। ठीक है, दिस प्लस 2 × अभी यूज किए थे अपन ने 0.42 डी, तो 0.42 मल्टीप्लाइड बाय डी अभी निकाले आपने 560। एक चीज याद रखना है, ये पूरे कैलकुलेशंस क्या में करो, एमएम में करो, बाद में कन्वर्ट करो। कुछ एमएम, कुछ मीटर्स आधा आधा करेंगे, पूरा प्रॉब्लम रॉन्ग हो जाएगा। इसलिए ये करो कि सब एमएम में करो, बाद में मीटर्स में कर लेना। इसलिए मैंने बार्स भी एमएम में लिया,
लेंथ भी एमएम में लिया, कवर भी एमएम में लिए, सारी चीज एमएम में लिए, सो दैट एवरीथिंग इट हैज बीन इन एमएम. बाद में उसको फिर वी विल कन्वर्ट इन इट इनटू मीटर्स. कितना आ रहा है बताऊं? 7.96 अब कर सकते हैं आप मीटर्स में, दैट इज 5.796 मीटर्स. Is it clear to everyone? Yes, sir. Yes, sir. बहुत मैं बहुत ज़्यादा आसान आसान मतलब स्टेप्स में और एक एक वर्ड लिख रहा हूँ, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड वेरी वेल, है ना. तो ये सारी चीज़ें बहुत सिंपल वे में अपन कर रहे हैं कैलकुलेशंस, सो दैट इट कैन बी अंडरस्टूड इन अ क्लियर वे. अब टू कितने नंबर्स है, ये कितने नंबर्स हैं बताऊँ? टू नंबर्स है. एक की डायमीटर, डायमीटर कितना है उसका, डायमीटर कितना है? 16 mm. 16 mm. लेंथ कितना है? 5.796. ठीक है. अब लेंथ क्या हो जाएगा? 5.796 मल्टीप्लाइड बाय 2, जस्ट द डबल. तो देखो यहाँ पे डबल आता है क्या? यस. 11.592. अब 5 square by 162, दैट शुड बी 16 square by 162. 16 square by 162 इतना ही आ रहा है क्या? देखो. यस सर. यस. 1.58. तो 1.58 ये एक मीटर के लिए है वेट. वैसा मेरे पास 11 मीटर्स आ रहे हैं, नियर अबाउट 11.5 मीटर्स. तो दिस 11.5 मीटर्स मल्टीप्लाइड बाय 1.58 इट कम्स टू बी 18.32. ठीक है, मेरे सबके लिए 18.32. ठीक है सर. हाँ पूछिए, बोलिए सर. वो लेंथ 5818.4 आ रही है मेरी. हाँ बताओ कितनी आ रही है? 5.818 आ रही है. Yes, sir. 818. और किसी का कोई लेंथ में डिफरेंस है बताओ जल्दी से. मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, मेरे पास कैलसी अभी नहीं अवेलेबल है. आप जो बताएंगे वही करेक्ट आंसर है मेरे पास. ठीक है, इसके आंसर है मेरे पास, बट वो थोड़ा सा दूसरे स्लाइड में जाओ फिर वो करो. तो जो आप आंसर देंगे वही करेक्ट है, उसी से कैलकुलेशन होगा. तो 5.818 करेक्ट है क्या? 5.796 करेक्ट है. 5.796 करेक्ट है, क्योंकि मेरे पास उतना टाइम नहीं है कि मैं कैलसी निकालूं और आपके जैसा मतलब एक एक चीज कैलकुलेट करूं, है ना. तो आप जो बताएंगे वही आंसर्स लेके वी विल प्रोसीड फर्दर. 796 ही करेक्ट है. ठीक है, 796 करेक्ट है. यस सर. कैलसीज पे कर लो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कंफ्यूज मत हो, ऑल डायमेंशंस आर इन एमएम. ठीक है, आप शायद से कुछ प्लस माइनस में कंफ्यूज हो रहे हैं शायद, है ना. तो 5.796 इज द करेक्ट आंसर. तो वही बेस पे अपन ने 5.76 से लेके जो कैलकुलेट हुआ था 18.32. ठीक है, करेक्ट है सबके लिए. यस यस, प्रोसीड करना है आगे. Shall we proceed? क्या हुआ? Yes, sir. चलो next fourth figure देखो. third figure देखो यहाँ पे shape of bars में. That is ये shape का bars कहाँ पे? Main figures में मैंने देखो ऊपर की तरफ है. ठीक है ना? तो that we can call this bar as the anchor bar. ठीक है ना? यहाँ पे आप देंगे आप नाम anchor. ठीक है, अब उसकी लेंथ एंकर टॉप बार्स. इज इट क्लियर टू एवरीवन? एंकर टॉप बार्स ही बोलेंगे ना उसको. क्या बोलेंगे? एंकर टॉप बार्स. नेक्स्ट, अब वही फिगर कंसेप्ट से वो पूरा निकलेगा. ठीक है ना? तो मैं इसको क्या करूंगा, इसको सेम कॉपी पेस्ट कर लूंगा, क्योंकि सारी चीजें सब सेम है, सिर्फ डायमीटर वेरिएशन से. Length minus 2 times cover plus 2 times 9.5. Is that clear to everyone? Yes? Yes, sir. 5100 ले लिया मैंने वैसी. Minus 2 times cover भी ले रहा हूँ 20. ठीक है? आ गया 20 plus 2 times 9.5. What about 5 in this case? 10. 10. 10 mm. एक भी 5 रॉन्ग होता है पूरा कैलकुलेशन रॉन्ग होता है. बताओ कितना आएगा? 5240. यस, 5240 mm. 5240
mm. So that is 5.240 meters. बराबर है सबका? Yes sir. ठीक है 5.240 और 5240 mm. ऐसे कितने नंबर्स के मेरे फिगर में बताऊं? टू नंबर्स आ गया. एक का डायमीटर्स कितना है? 10 mm. 10 mm. उसका लेंथ अभी निकाले थे कितना आया था? 5.240. तो दिस 5.240 मल्टीप्लाइड बाय 2 कितना आएगा? 10.48. यस 10.48 है ना. और वेट क्या होगा? 10 स्क्वायर बाय 162. तो 10 स्क्वायर बाय 162 कितना होगा? 0.62. ठीक है 0.62. तो दिस 0.62 मल्टीप्लाइड बाय 10.48 कितना आएगा? पिछले बार क्लियर नहीं हो सका था टाइम के वजह से या फिर मीटिंग थी हमारी. तो हियर वी विल हैव अ क्लियर कांसेप्ट ऑफ दिस स्टिरप्स है ना. स्टिरप्स कैसे नंबर्स निकलेंगे, शेप कैसा मालूम करेंगे, लेंथ कैसा मालूम करेंगे, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है स्टिरप से रिलेटेड. ठीक है तो माई स्टिरप से रिलेटेड सबसे पहला काम करना है आपको. सबसे पहली चीज स्पेसिंग्स, लेंथ भी निकालना है बट नंबर्स निकालना है. अब नंबर बताया है कि देखो पूरे फिगर में हाउ मेनी नंबर्स ऑफ स्टिरप्स विल बी प्रोवाइडेड, बताया पूरे फिगर में कहीं? हाउ टू फाइंड आउट द नंबर्स ऑफ स्टिरप्स, जैसे नंबर्स बोल रहे हैं ना 3, 2, 2, वैसे यहाँ पे 50 आएंगे, 10 आएंगे, 20 आएंगे, जो भी आएंगे है ना. तो हाउ टू फाइंड आउट दैट नंबर्स? सर स्पेसिंग की हेल्प से. यस कैसे निकालेंगे? कैसे निकालेंगे? कल बताया था मैंने, याद है? स्पेसिंग से. तो क्या फॉर्मूला बताया था? फॉर्मूला मतलब एक सिंपल कंसेप्ट बताया था मैंने कैसे निकालेंगे. तो ये देखो दिख रहा है आपको, अगर नहीं समझ में आता तो देखो ये तो दिख रहा है ना वर्टिकल. तो वर्टिकल लाइंस जो दिख रहे हैं ये ब्लॉक्स जो बने हुए दिख रहे हैं ब्रिक्स जैसा है ना वर्टिकल. तो दीज आर द स्टिरप्स. यहाँ पे लिखा है देखो, यहाँ पे कहीं लिखा है क्या? यहाँ पे स्टिरप्स में नहीं लिखा है. चलो ये जो वर्टिकल जो दिख रहे हैं ये जो है वो स्टिरप्स है. तो ये क्या हो रहा है? पूरे बीम को कवर हो रहा है. मतलब क्या होगा कि स्टिरप्स निकालने के लिए मेरे पास पूरा बीम लेना पड़ेगा मेरे को जितना लेंथ है, और कवर भी माइनस करना पड़ेगा दोनों तरफ से क्योंकि स्टिरप्स जो है वो कवर छोड़ के आते हैं. ठीक है ना. तो क्या मतलब है कि टोटल लेंथ में से कवर माइनस करो और डिवाइड करो स्पेसिंग से, डिवाइड करो स्पेसिंग से, तो जो भी होगा और उसमें एडिशन वन करो, एक्स्ट्रा वन विल बी रिक्वायर्ड, राउंड फिगर करके वन करो. क्यों वन करो? इट इज फैक्टर ऑफ सेफ्टी. ठीक है ना. तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी प्लस वन होगा. तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखता हूँ इसको. फॉर्मूला फॉर दैट इज That is numbers के लिए formula. How to find out the numbers? Numbers के लिए रहेगा span divided by spacing. Span divided by spacing and that to be added with one to find out the numbers. ठीक है ना. तो numbers निकालने के लिए क्या करेंगे आप? Numbers is equals to span, जो भी span है आपका, divided by spacing. और जो भी आंसर आएगा और ऐड कर दो उसमें वन. ठीक है ना. वी विल ऐड दिस विद वन. ठीक है. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? यस यस सर. ओके तो अब मैं उसको आप ही बताएंगे मेरे को कि कितने नंबर्स आएंगे उसको, बताओ. बताओ कितने नंबर्स आएंगे सर? 33.73 है तो प्लस 1 के तो 34.73 आता है, तो उसको अप्रोक्सीमेट 35 ले. यस 35 है ना. 34 पॉइंट में मतलब 35 हो जाएगा. तो मैं अब यहाँ पे लिखता हूँ, नीचे में थोड़ा सा स्पेस था मेरे पास तो नंबर्स के लिए मैं नीचे लिखूंगा नंबर्स. तो नंबर्स दैट इज इक्वल्स टू स्पैन कितना है देखो 5100. आपने कवर माइनस किए क्या? यस सर. हाँ माइनस 2 टाइम्स कवर दैट इज 20 है ना. 2 टाइम्स कवर स्पैन माइनस 2 टाइम्स कवर स्पैन माइनस 2 टाइम्स कवर और डिवाइड करेंगे आप स्पेसिंग से. स्पेसिंग कितना है देखो फिगर में 150 स्पेसिंग. तो 1 5100 माइनस 2 टाइम्स कवर डिवाइडेड बाय 150
ये पहले आंसर बताओ कितना आ रहा है, कितना आ रहा है आंसर ये? 33.73 73. So this 33.73 will be added with 1. It is near about 34.73 and it is approximately taken as 35 numbers. ठीक है, ये स्टेटमेंट सबको समझ में आया 35 नंबर्स का? यस यस सर यस सर यस सर बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. यही कॉन्सेप्ट से वी हैव टू फाइंड आउट द रिइंफोर्समेंट स्टील इन स्लैब. स्लैब वो है ना, स्लैब जैसे निकलते हैं ना स्लैब, स्लैब में भी सेम पैटर्न होगा. जो स्पैन रहेगा उसमें कवर माइनस करके डिवाइडेड बाय स्पेसिंग करेंगे, प्लस वन करेंगे, तो स्लैब के भी नंबर्स निकलेंगे. वैसे यही कंसेप्ट फुटिंग में भी आएगा. फुटिंग फुटिंग जाली जो रहती है ना, फुटिंग की जाली, तो जाली में भी ऐसे नंबर्स आते हैं. जहां पे भी नंबर्स वाला कंसर्न आता है कि नंबर्स निकालना है मेरे को, तो ये नंबर्स वाले के लिए ये लॉजिक कहीं भी इम्प्लीमेंट करो आप. ठीक है, फुटिंग के जाली में इम्प्लीमेंट करो, स्लैब के जो रहता है मैश जो रहता है स्लैब में वहां पे यूज कर सकते हैं, और ये अभी जो बीम में जो यूज कर रहे हैं अपन यहाँ पे भी यूज कर सकते हैं ना. तो नंबर्स जहाँ पे भी निकालना है वही कंसेप्ट यूज करेंगे, स्पैन डिवाइडेड बाय स्पेसिंग प्लस वन. बट स्पैन जब लेंगे तो एक चीज याद रखेंगे कि दोनों तरफ का कवर माइनस होगा. ठीक है, तो 35 नंबर सबके लिए सेम है? यस. ठीक है, ओके. अब मैं लिख रहा हूँ स्टीरअप्स की लेंथ निकालने के लिए कंसेप्ट. ठीक है, स्टीरअप्स L इज इक्वल, अब L निकालना है मेरे को स्टीरअप्स के लेंथ. बताओ कैसे निकालेंगे स्टीरअप्स की लेंथ? यस, एनी कंसेप्ट? जल्दी बताओ हाउ टू फाइंड आउट द लेंथ ऑफ वन स्टीरअप. लेंथ ऑफ वन स्टीरअप कैसे निकालेंगे? हाउ टू फाइंड आउट लेंथ ऑफ वन स्टीरअप? यस, दिख रहा है ये शेप का? तो ये शेप का जो स्टीरअप से उसके लिए लेंथ कैसे निकालेंगे आप? ठीक है, अब ये सबसे पहले ये फिगर देखो यहाँ पे है ना, स्टीरअप्स कहाँ पे है? चारों साइड के कवर छोड़ के स्टीरअप्स होगा. स्टीरअप्स विल बी प्रोवाइडेड फ्रॉम ऑल द फोर कॉर्नर्स आफ्टर लिविंग द स्पेस फ्रॉम ऑल द फोर कॉर्नर्स है ना. स्टीरअप्स जो रहता है बीच में रहता है, चारों तरफ से कवर होता है, मतलब लेंथ साइड भी दोनों तरफ कवर माइनस होगा और डेप्थ साइड भी दोनों तरफ कवर माइनस होगा. डेप्थ साइड भी दोनों तरफ कवर माइनस होगा. ठीक है, सबसे पहले लेंथ निकालने से पहले मैं बताऊंगा आपको विड्थ ऑफ बीम निकालो. सबसे पहले विड्थ ऑफ बीम, व्हाट विल बी द विड्थ ऑफ बीम? बताओ विड्थ ऑफ बीम कैसे निकालेंगे? यस, विड्थ ऑफ बीम बताओ जल्दी से. विड्थ यहाँ पे अब डिनोट हो रहा है विड्थ L1. अभी अगर देखेंगे आप मेरे ये फिगर्स में L1 से डिनोट हो रहा है. ठीक है, तो L1 बोलो या फिर विड्थ बोलो, है ना, विड्थ ऑफ स्टीरअप कैसे निकालेंगे? विड्थ ऑफ स्टीरअप, तो दैट विल बी डिनोटेड एज, सपोज अगर बी बोलता हूँ तो बी माइनस माइनस टू टाइम्स कवर, दोनों तरफ कवर हो जाएगा. तो मेरे अभी प्रेजेंट केस का विड्थ कितना है? देखो ऊपर में देखो, यहाँ पे विड्थ कितना है मेरे पास? कितना है? 300. 300 माइनस टू टाइम्स कवर, दैट इज 20. व्हाट इज द विड्थ ऑफ बीम बोलो, कितना आएगा? 260. आ गया विड्थ ऑफ बीम, आ गया. अब डेप्थ ऑफ बीम तो अभी निकाले थे अपन ने, जो ऊपर पे कंसेप्ट फिर से लिख देता हूँ अगर नहीं आता. डेप्थ ऑफ बीम दैट इज इक्वल्स टू 560. यस, डी माइनस टू टाइम्स अगेन द कवर, फिर से लिख देते अपन, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, तो डेप्थ इज 600 माइनस टू टाइम्स कवर, दैट इज 20, दैट इज 560. इज दैट क्लियर? ठीक है, विड्थ और डेप्थ क्लियर हो गया. 260 कैसा आया और 560 कैसा आया? यस सर, उसमें डायमीटर ऐड नहीं होगा सर विड्थ में सर, रॉड का? नहीं नहीं अभी अभी नहीं होगा, अभी ये सिर्फ आप विड्थ से निकाल रहे हैं ना. विड्थ मेजर कैसा होता है वो बता रहे हैं. विड्थ कैसा मेजर होगा? दोनों तरफ माइनस करेंगे कवर तो विड्थ मेजर हो गया. ठीक है, और डेप्थ कैसे मेजर होगा? दोनों तरफ ऊपर और नीचे कवर माइनस करेंगे तो डेप्थ मेजर हो गया. मतलब 260 का विड्थ हो गया मेरे बीम का और 560 का मेरे पास डेप्थ हो गया. अब एक्चुअल लेंथ निकालने के लिए, वो आप जो बोल रहे हैं ना वो कंसेप्ट जो है बार वाला, वो एक्चुअल लेंथ निकालने के लिए एल इज इक्वल टू
मेरे पास कितने विड्थ थे, टू विड्थ थे प्लस, मेरे फिगर में टू डेप्थ है, है ना, टू क्या है विड्थ है, तो अब विड्थ इन द सेंस अब ये स्मॉल लेटर्स में लिखेंगे आप, टू बी है मेरे फिगर में, टू बी है मेरे फिगर में, अब टू विड्थ है टू डेप्थ है ये तो है, और व्हाट अबाउट दिस एंकर, एंकर के लिए भी कंसर्न बताया था कल मैंने, क्या था वो 24D और एक्चुअल में ये वो क्या था, इट इज टाइम्स द डायमीटर है ना, 12 था याद है, एक हुक के लिए कितना था 12 था, दोनों के लिए 24 था, तो मैं अलग अलग ही करता हूँ उसको, तो 2B है मेरे फिगर में, 2D है, 2 विड्थ है, 2 इफेक्टिव डेप्थ है, 2 इफेक्टिव विड्थ है, 2 इफेक्टिव डेप्थ है, मतलब दो चारों साइड कवर हो गई, और ये जो शेप में दिख रहा है एक थोड़ा सा क्रॉस वाला जो एंकर दिख रहा है यहाँ पे, तो एक एंकर के लिए 12 आया है, दो एंकर के लिए 2 × 12 आया, 2 × 12 आया, इज दैट क्लियर टू एवरीवन, यस ठीक है, यस सर, चलो अब मैं 2 × अब विड्थ ले रहा हूँ, दैट इज विड्थ, विड्थ इज टेकन एज अभी लिखे थे अपन ने 260, ये हो गया दो विड्थ प्लस 2 हो जाएगा डेप्थ, अभी लिखे अपन ने 560 ठीक है, प्लस अब 2 एक्स्ट्रा लेंथ हो जाएगा मेरे पास इसके लिए, तो 2 हो जाएगा एक्स्ट्रा लेंथ, 2 हो जाएगा एक्स्ट्रा लेंथ फॉर 12 5, व्हाट अबाउट 5 इन दिस केस, 6 7, यस 6 7, कितना आएगा एक लेंथ पूरा, अगर स्ट्रेट करते हैं इसको स्ट्रेट, तो कटिंग लेंथ कितना आएगा बताओ सर, वो ऐड होगा ना, सब ऐड होगा, पूरा ऐड होगा, ये जो मैंने बताया ना ये सारी चीजें ऐड होगी, ठीक है, सबको समझ में आ रहा है, एक स्टीरअप की लेंथ कैलकुलेट कैसा होती है वो समझ में आया सबको, यस सर, ठीक है, बहुत सिंपल वे में अपन ने एक्सप्लेन किया है कि हाउ द स्ट्रेट लेंथ ऑफ स्टीरअप, मतलब ये लेंथ का अगर आप बार बाइंडर को बोलेंगे कि 1.784 की आप कटिंग कर लो, और ये शेप का आप जिसकी जिसकी लेंथ 260 है और जिसकी डेप्थ सॉरी विड्थ 260 है और जिसकी डेप्थ 560 है और थोड़ा सा एंकर कर लो, तो ऐसा करके अपने को ये शेप में प्रोड्यूस होगा, बट स्ट्रेट बार कितने लेंथ का रहेगा, दैट इज 1.784 मीटर्स, ठीक है, एक एक चीज इंक्लूड करना है आपको प्रॉपरली, मतलब एक भी अगर आपने छोड़ दिए तो उसका पॉइंट्स में डिफर हो के केजीज में डिफर हो जाएगा, ठीक है ना, तो बहुत प्रिसाइजली जैसे 12 फाइव कितना है या फिर बी कितना है या फिर डी कितना है या फिर और भी जो चीज़ें अपन ने इंक्लूड किए थे, पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट है इसको, बिकॉज पॉइंट्स ही वेट में डिफर करेंगे, ठीक है, आगे जाके 1.784 सबके लिए बराबर है, यस डाउट्स इसमें 1.784 में, चलो ऐसे कितने नंबर्स की सिरप से मेरे फिगर में, यस 35 अभी कैलकुलेट किया था पहले, 35 देखो हाईलाइट किया था मैंने रेड मार्क से ऊपर में, 35 नंबर्स, क्या है डायमीटर उसका 6 mm, तो लेंथ क्या होगा फिर, लेंथ अभी निकाले अपन ने कितना है 1.784, तो 1.784 इंटू 35 कितना आएगा बताओ, 62.44, यस 62.44, अब 5² / 162 दैट मींस 6² / 162 कितना होता 0.22 मल्टीप्लाइड बाय 62.44 इट कम्स टू बी 13.88, इज दैट क्लियर टू एवरीवन, 13.88 आ रहा है, चलो 13.74, ठीक, तो टोटल स्टील बताओ कितना आएगा, दिस क्वांटिटी plus this quantity plus this quantity and this quantity, this is the total steel required in a beam, kitna ra total steel required, it is 5.73 is the total quantity of steel required in a beam, it is required in a beam, theek hai aaya sabka,
यस यस सर ठीक है तो आज में अपन ने वी हैव कवर्ड द कंप्लीट प्रॉब्लम रिलेटेड विद द रिइंफोर्समेंट ऑफ स्टील इन द बीम ठीक है कोई डाउट है किसी को यस एनीवन हैविंग डाउट्स नो सर चलो 52.73 इसका स्नैप ले लो इसका अगर जो भी आपको लेना है रिकॉर्ड में ले लो और द सेम फिगर विथ सम डिफरेंट मतलब रिइंफोर्समेंट और सम डिफरेंट थिंग्स टू बी रिटर्न इन द रिकॉर्ड बुक्स आपने सब ने गूगल क्लासरूम देखे है क्या यस यस सर गूगल क्लासरूम देखे आज का मैंने एट आर्टिकल्स पूरे के पूरे पोस्ट किया हूँ उसके अंदर ठीक है तो जैसा जैसा कवर होगा वैसे वैसे प्रैक्टिकल्स आपको सॉल्व करना है जैसा आज कवर हो गया है आपका रेइंफोर्समेंट ऑफ स्टील इन बीम इससे रिलेटेड जो भी प्रैक्टिकल नंबर रहेगा वो देख लो आप थर्ड ए का फोर्थ ए का फिफ्थ ए जो भी नंबर्स रहेगा मेरे को थोड़ा सा ये है नंबर्स में तो वो नंबर का प्रैक्टिकल और वो जो प्रॉब्लम मैंने वहाँ पे लिखा हूँ वो प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना है सेम मेथड सेम प्रोसीजर सेम स्टेप्स जो आपके अभी सामने दिख रहे हैं वही प्रोसीजर फॉलो करके वही स्टेप्स फॉलो करके उसका टोटल स्टील आपको बीम का निकालना है रिकॉर्ड बुक के जर्नल पेपर्स में इज दैट क्लियर टू एवरीवन ठीक है कर लेंगे बाबू यस सर यस सर ओके ठीक है तो मैंने पूरे पोस्ट किया बट उसमें ये मत रखो कि पूरे पोस्ट किया तो हमको पढ़ाई नहीं और हम कैसे करेंगे वो मैं सब कर दूंगा ठीक है जैसे ऐसा सॉल्व होगा वैसे वैसे आपको प्रैक्टिकल्स प्रोसीड होते जाएंगे है ना आज का प्रैक्टिकल ये जो था बीम से रिलेटेड तो प्रॉब्लम वहाँ से लेना है प्रोसीजर आज का यूज़ करना है आज जो किए तो वो प्रोसीजर फॉलो करो और न्यूमेरिकल का जो डिफरेंट डाटा था वो पहले का यूज़ कर लो मतलब जो प्रैक्टिकल में गिवन था तो वो यूज़ कर लो ठीक है चलो अभी आपका अटेंडेंस देना है आपको